नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हकीम राशिद बुखारी आपके सामने हाजिर हूँ। सबसे पहले मेरी नई आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मेरे दोस्तों, आज जो मैं नुस्खा आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, ये नुस्खा खांसी, रेशा, बलगम, जुकाम, केरा और गले के टॉन्सिल्स के लिए इंतहाई मुजरब नुस्खा है। मेरे दोस्तों, आज मैं आपके सामने सांस दबे के मरीजों के लिए, अस्थमा के मरीजों के लिए इंतहाई मुजरब नुस्खा पेश करने जा रहा हूं। मेरे वो दोस्त अहबाब जिन्हें हर वक्त खांसी लगी रहती है और खांसते हुए खांसी के रास्ते से बलगम खारिज होती है, या वो सारी सारी रात खांसते रहते हैं और जब वो खांसते हैं उन्हें सांस की प्रॉब्लम हो जाती है, बड़ी मुश्किल से सांस आता है, गले से सीटी की आवाज आती है, गले के टॉन्सिल्स का मसला रहता है। मेरे दोस्तों, ये नुस्खा उनके लिए बहुत ही मुजरब है। आखिर इतनी बलगम बनती कैसे है? आपके फेफड़ों के अंदर से इतनी बलगम खारिज कैसे होती है? मेरे दोस्तों, इस नुस्खे की मदद से आपके फेफड़ों के अंदर बलगम बनना भी बंद हो जाएगी और इंशाअल्लाह अजीज आप खांसी, रेशा, बलगम, केरे और टॉन्सिल से निजात भी हासिल कर लेंगे। मेरे दोस्तों, नुस्खे के अज्जा नोट कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, ये आपको हमेशा फायदा देते रहेंगे और आपके काम भी आएंगे। आपके जिस्म के अंदर से, फेफड़ों के अंदर से ये नुस्खा इंशाअल्लाह अजीज इंतहाई आसानी के साथ बलगम खारिज कर देगा और बलगम खारिज भी हो जाएगी और आपको कोई किसी किस्म की परेशानी और तकलीफ भी नहीं पहुंचेगी। मेरे दोस्तों, आपने करना क्या? आपने 100 ग्राम अलसी ले लेनी है, आपने 20 ग्राम पिपले ले लेने हैं, इसे फिलफिल दराज भी कहते हैं, आपने 100 ग्राम अनाब ले लेने हैं, आपने 100 ग्राम सपिस्तन ले लेनी है, इन्हें लसूड़ियां भी कहते हैं। मेरे दोस्तों, आपने क्या करना है? आपने इनका सफूफ तैयार कर लेना है। सफूफ तैयार करने के बाद आपने क्या करना है? आपने इस सफूफ का एक छोटा चाय वाला चम्मच रात को सोने से पहले 2 गिलास पानी के अंदर डाल लेना है। मेरे दोस्तों, जब आप सुबह को उठें, इस पानी को पकाना है। पकाने के बाद 1 कप रह जाए, इसे आपने पूंद लेना है कपड़े से या बलबल के कपड़े से, आपने इसे निथार लेना है। निथारने के बाद जब ये 1 कप रह जाए, मेरे दोस्तों, इसके अंदर आपने 1 चम्मच शहद का डाल लेना है। ये नुस्खा आपने सुबह निहार को 15 दिन तक इस्तेमाल करना है। अल्लाह पाक के फजल से इंशाअल्लाह अजीज आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, रेशा, बलगम, जुकाम, केरा, टॉन्सिल्स, आप इन तमाम प्रॉब्लम से निजात हासिल कर लेंगे। मेरे दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है। आगे से जैसे मौसम तब्दील होने वाला है, घर में छोटे बच्चे या बड़े, कोई भी बीमार खुदा न खास्ता खांसी की वजह से हो गया है, उसे रेशा हो गया है या उसे नमूनिया की शिकायत हो गई है, आप उसे ये नुस्खा दीजिए। अल्लाह पाक के फजल से ये नुस्खा इस्तेमाल करने के बाद कोई भी पेशेंट होगा वो मुकम्मल शिफा याब हो जाएगा, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मेरे दोस्तों, पकोड़े, समोसे, अचार, चावल और तली चीज़ों का परहेज करना है। कोल्ड ड्रिंक से आपने परहेज करनी है। चंद दिन के इस्तेमाल के बाद आप मुकम्मल शिफा याब हो जाएंगे। मेरी आपसे गुजारिश है, बराए मेहरबानी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। आप जब वीडियो को शेयर करेंगे
तो ये वीडियो उन दोस्तों तक भी पहुंचेगी जो किसी न किसी बीमारी या किसी न किसी मर्ज में मुब्तला होंगे। वो मेरी वीडियो देख के इस वीडियो से इस्तिफादा हासिल करेंगे। तो मेरे दोस्तों, आपको भी इंशाअल्लाह ताला अजीज सवाब मिलेगा और मैं भी आपके साथ इस सवाब में शामिल हो जाऊंगा। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आप सबको शफाए कामिला आजला अता फरमाए। अल्लाह पाक आप सबका हामी और नासर हो। अल्लाह हाफिज़।